तो एक और हमें यहाँ मिले हैं, एक यहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं जो जिसे भी खांसी हो जाती है, काली खांसी। तो यहाँ पर दाल बनती है और दाल बन के बच्चे को खिलाई जाती है। तो मैं इनसे पूछता हूँ कि कहाँ से आई हैं? संभल कहाँ है ये? संभल से। हाँ। तो क्या वो किस बच्चे को हो गई है आपकी ना खांसी क्या? ना खांसी हो रही है। अच्छा, नहीं, काली खांसी हो रही है, तो ये संभल से आए हैं और यहाँ पर आकर बूरे गांव शहीद साहब पर आए हैं और यहाँ पर दाल बनाएंगे और उसे खिलाएंगे, तो इंशाल्लाह शिफा